हेलो एवरीवन मु याजनिका ओडिया गुरु चैनल को आपन को स्वागत करुच्ची। क्लाइमेट इंडिया रो क्लाइमेट भारत रो जलवायु विषय पढ़ुले तार फैक्टर्स गुड़िक डिस्कसन करुले। आज क्लास रे आमे 6 नंबर पॉइंट पढ़िबा जोटा कि होची डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रेनफॉल। भारत रे आमे जदि देखिबा सबु जगार समान परिमाण रे वर्षा हुए नाही। आमे तो मॉनसून अराइवल्स रे देखिले जे को समय रे केते बेले मॉनसून होची। इंडिया रो प्रत्येक स्टेट रे डिफरेंट समय रे मॉनसून आसी थाए। तार कारण गुड़िक मध्य आमे बुझिले। आज देखिबा वर्षार परिमाण विभिन्न स्थान रे अलगा अलगा होची काहेकि होची एवं केते परिमाण रे वर्षा को जगह रे होची से विषय पढ़िबा। देखंतु एथिरे हमर चारिटा पॉइंट को आमे कवर करिबा। एरियाज ऑफ हाई रेनफॉल जो जगह रे अधिक परिमाण रे वर्षा हुए जोठी वर्षार परिमाण अधिक एवं आउ गोटे एरिया जोठी मीडियम रेनफॉल हुए आउ किछि एरिया जोठी रेनफॉल लो हेई थाए। एबे आमे पढ़िबा जे मीडियम काहा को कहिबा केते रु केते सेंटीमीटर भितरे वर्षा हेले ताकू लो रेनफॉल कहा जिवो केते रु केते भितरे हेले ताकू हाई एवं केते रु केते भितरे मीडियम ताहा आमे पढ़िबा किंतु ताकू चारिटा पार्ट रे डिवाइड करिबा। एरियाज ऑफ हाई रेनफॉल एरियाज ऑफ मीडियम रेनफॉल एरियाज ऑफ लो रेनफॉल एवं एरियाज ऑफ इनएडेक्वेट रेनफॉल। प्रथमे देखिबा हाई रेनफॉल एरिया बा एरियाज ऑफ हाई रेनफॉल। ता पूर्वरु जानिबा भारत रे केते परिमाण रे वर्षा हेई थाए। ताहाले द एवरेज रेनफॉल ऑफ इंडिया होची 125 cm। ये गोटे डायरेक्ट क्वेश्चन हमर हेई परिबो जे वार्षिक केते हार केते परिमाण रे वर्षा भारत रे अनुभूत हुए ना 125 सेंटीमीटर बट has great spatial varieties अर्थात सबु जगार 125 सेंटीमीटर रो वर्षा हुए नाही। ताहा तो आमे जानिचे सेथि पई राजस्थान रो वेस्ट साइड रे हमर मरुभूमि देखा जाए। जदि 125 cm रो वर्षा हेई थांदा ताहाले सेठी मरुभूमि केमिति हेई थांदा। तेणु आमे तो अनुमान करि परिबा जे विभिन्न स्थान रे विभिन्न परिमाण रो वर्षा अनुभूत हुए किंतु आमे एठी एवरेज नैचे वार्षिक एवरेज रेनफॉल होची 125 cm। मने रखिबे तार परिमाण। तापर हमर प्रथम कैटेगरी देखिबा जोटा कि एरियाज ऑफ हाई रेनफॉल अर्थात अधिक वृष्टिपात हेउथिबा अंचल गुड़िक। ताहले को एरिया रे हाई रेनफॉल हुए ना वेस्ट कोस्ट ऑफ वेस्टर्न घाट रो पश्चिम दिगरे थिबा एरिया एवं नॉर्थ ईस्ट एंड मेघालय प्लाटू। नॉर्थ ईस्ट जोड़ा कौन आमर 7 सिस्टर मु आपन को ए सब मैप रे देखैबा को चाहिबी। ए पिक्चर रे देखंतु जोटा डार्क ब्लू हेची अर्थात एई एरियाटा जोटा कि आमर वेस्टर्न पार्ट ऑफ आमे देखिले प्रथम पॉइंट थिला वेस्टर्न पार्ट ऑफ वेस्टर्न घाट ओके एवं एटा जो आमर ईस्टर्न नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट ए एरिया रे मध्य अधिक परिमाण रे वर्षा हेई थाए ओके। तापरे रेनफॉल ताले एठी केते परिमाण रे हुए ना एक्सीड्स 200 सेंटीमीटर अर्थात 200 सेंटीमीटर रु अधिक परिमाण रे वृष्टिपात हुए एवं मेनली खासी एवं जयंतिया अंचल जोटा कि हमर मेघालय प्लेटू रे अछि। मेघालय प्लाटू अंडर रे थिबा खासी एवं जयंतिया ये 1000 सेंटीमीटर रु भी मध्य पार हे जाए जोटा कि अधिक इंडिया रो सबुठु अधिक वृष्टिपात अंचल जो माउसीराम चेरापुंजी आमे पढ़िचे पूर्वरु सेटा एई माउंटेन रे ही अछि ओके एवं ब्रह्मपुत्र वैली एंड एडजॉइनिंग हिल्स द रेनफॉल इज लेस देन 200 सेंटीमीटर। ब्रह्मपुत्र वैली रे जदि आमे देखिबा एवं ता आखपाख एरिया रे 200 सेंटीमीटर रु कम मध्य हेई थाए किंतु एठी हमें मने रखिबा जे हाई रेनफॉल होतबा एरिया गुडी को कोन कोन वेस्टर्न घाट एवं नॉर्थ ईस्टर्न एरिया एवं सेठी वर्षा केते परिमाण रे हुए 200 सेंटीमीटर रु अधिक हुए बस एतिकी। तापर नेक्स्ट पॉइंट हमर अछि एरिया ऑफ मीडियम रेनफॉल। एई भली एरिया एई भली जगह जोठी कि मीडियम रेनफॉल हुए ना अधिक ना कम। ताहले मीडियम रेनफॉल आमे केते बेले कहिबा जेते बेले रेनफॉल रो अमाउंट ता 100 रु 200 सेंटीमीटर भितरे रहिबो ओके 200 रु अधिक थिले ताको आमे हाई रेनफॉल एरिया भितरे काउंट करूथिले किंतु जदि 100 रु 200 भितरे रहउची सेटा होची मीडियम रेनफॉल।
तार एरिया जदि देखिबा साउदर्न गुजरात अर्थात गुजरात रो साउथ पार्ट देखंतु 100 रु 200 टा हमर आसुची लाइट ब्लू कलर एई एरियाटा जहाँ मु अंडरलाइन करूची एई एरियाटा हे गला हमर कोन ना मीडियम रेनफॉल गुजरात रो साउदर्न पार्ट एई पाख एरियाटा एवं ईस्ट ऑफ तमिलनाडु एटी देखंतु तमिलनाडु रो ईस्टर्न पार्ट एवं नॉर्थ ईस्ट पेनिनसुलार एटा होची नॉर्थ ईस्ट पेनिनसुलार जोठी कि ओडिशा आसुची झारखंड आसुची बिहार एवं मध्य प्रदेश रो ईस्टर्न पार्ट आसुची एवं एठी हमर गंगा प्रवाहित होची गंगा प्लेन रो किछि पार्ट आसुची ओके ताहले अधिक कवर करूची हमर मीडियम रेनफॉल एरिया कोठी से जागा गुडी को मने रखिबे जे गुजरात रो साउदर्न पार्ट तमिलनाडु रो ईस्टर्न पार्ट एवं नॉर्थ ईस्ट पार्ट जोठी कि हमर ओडिशा मध्य आसुची ताहले ओडिशा हमर को रेनफॉल कैटेगरी रे आसुची ना मीडियम रेनफॉल कैटेगरी रे एवं मीडियम रेनफॉल काहा को कहा जाय जोठी 100 रु 200 सेंटीमीटर भितर वृष्टिपात हुए ओके जिबा एबे हमर थर्ड कैटेगरी जोटा होची एरिया ऑफ लो रेनफॉल कम वर्षा होथिबा एरिया कोठी कोठी कम वर्षा हुए वेस्टर्न यूपी उत्तर प्रदेश रो एठी हमें देखिबा जो पिक्चरटा होची हमर 50 रु 100 हां एठी केते परिमाण रे वर्षा हुए ना 50 रु 100 सेंटीमीटर भितर जोठी वर्षा हुए ताकू हमें लो रेनफॉल एरिया भितर कैटेगराइज करबा ओके 50 टू 100 ताहले एठी देइची 50 टू 100 लाइट ग्रीन कलरटा एई कलर देखंतु जहाँ को मु एठी लाइन कर देली एटा होची हमर लो रेनफॉल एरिया एटा होची यूपी रो एठी यूपी रो वेस्टर्न पार्ट हरियाणा पंजाब दिल्ली ए सब एठी आसुची हरियाणा पंजाब राजस्थान रो किछि पार्ट एवं गुजरात डेकान प्लेटू ए सब एरिया आसुची लो रेनफॉल एरिया मध्य रे ओके मने रखिबे 50 रु 100 सेंटीमीटर वर्षा एठी हुए एवं 4 नंबर पॉइंट होची हमर एरियाज ऑफ इनएडेक्वेट रेनफॉल इनएडेक्वेट रो अर्थ होची लो ठु भी आहुरी कम वर्षा माने आवश्यकता ठारो बहुत कम परिमाण रे वर्षा हबा ताहले केते कम हबो जोटा कि पाखा पाखी हमर 50 सेंटीमीटर रु भी कम वर्षा हुए ताकू हमें इनएडेक्वेट रेनफॉल एरिया भितर रखू ओके 50 सेंटीमीटर रु भी कम वृष्टिपात होउथबा अंचल जोटा कि आमे जदि पिक्चर रे देखिबा ताहले सेटा होची हमर हां एई कलर टिके टिके येलो जोटा अछि येलो पार्ट ओके आंध्र प्रदेश आसुची कर्नाटक आसुची एथरा कर्नाटक आसिला आंध्र प्रदेश महाराष्ट्र आसिला लद्दाख एवं वेस्टर्न राजस्थान एठी देखंतु राजस्थान रो वेस्टर्न पार्ट रे मध्ये आसुची एथिरे रेनफॉल केते 50 रु कम 50 सीएम रु कम रेनफॉल ओके छोटो क्लास टे थिला आमे एथिरे केवल तार रेनफॉल डिस्ट्रीब्यूशन देखिले इंडिया रे को स्थान रे केते परिमाण रे वर्षा हुए काहे की हुए तापर हमर 7 नंबर पॉइंट आसुची क्लाइमेटिक रीजन ऑफ इंडिया जोटा कि आमे नेक्स्ट क्लास रे पढिबा ओके क्लास टी भल लागले निश्चय लाइक करिवे सांग मानको शेयर करिवे एवं चैनल रे नुआ थिले चैनल को सब्सक्राइब मध्य कर देबे थैंक यू जय हिंद।